बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस कंबाइनिंग इंडिपेंडेंट और म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट। दीज टू टाइप्स ऑफ प्रॉबिलिटीज वी विल डिस्कस टुडे। व्हाट आर दीज टू टाइप्स एंड हाउ वी कैन आइडेंटिफाई दैट द क्वेश्चन बिलोंग टू विच कैटेगरी। हेयर वेन एवर यू हैव टू इवेंट्स विच आर नॉट डिपेंडिंग ऑन ईच अदर, दीज आर कॉल्ड इंडिपेंडेंट इवेंट। फॉर एग्ज़ाम्पल, वेन एवर यू आर टॉसिंग अ क्वाइन, एक क्वाइन है आपके पास, यू आर टॉसिंग अ क्वाइन एंड ऑन द अदर साइड यू हैव अ डाइस एंड यू आर थ्रोइंग अ डाइस। सो द रिजल्ट ऑफ टॉसिंग अ क्वाइन इज नॉट डिपेंड ऑन द रिजल्ट ऑफ थ्रोइंग अ डाइस। अगर हमारे पास एक क्वाइन और डाइस है और उसे हम फेंक रहे हैं, तो क्वाइन में जो रिजल्ट आ रहे हैं उसका कोई इफेक्ट नहीं होगा डाइस पर रिजल्ट आने का। इट मीन्स हम नहीं कह सकते कि अगर क्वाइन में हेड आ गया तो डाइस में कोई फिक्स नंबर आएगा, इसका कोई रिलेशन कोई कॉन्टैक्ट नहीं है। सो सच टाइप ऑफ टू इवेंट्स, पहला इवेंट क्या है, दैट वी आर टॉसिंग अ क्वाइन एंड सेकेंड इज थ्रोइंग अ डाइस। सो दीज टू इवेंट्स, इवेंट वन एंड इवेंट टू, जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया था, इवेंट मीन्स व्हाट, एक्सपेरिमेंट। सो इफ वी आर टॉसिंग अ क्वाइन, दिस वन इज द एक्सपेरिमेंट ऑफ मैन। If we are throwing a dice, this one is the experiment of math, which is called events. So these two events, these two experiments are totally independent of each other. So ऐसे event जो एक दूसरे को effect ना करें, these are called independent events. So what you will do in the case of independent event, and first of all, how you will identify this? Whenever you will find the question, you will find like this, that the probability happening of A एंड देन प्रॉबलिटी ऑफ हैपनिंग ऑफ बी। और फार्मूला क्या होता है, यू विल मल्टीप्लाई द प्रॉबलिटी ऑफ फर्स्ट इवेंट। फॉर एग्जाम्पल, यू विल फाइंड द प्रॉबलिटी ऑफ टॉसिंग अ क्वाइन एंड द हेड विल कम, लेट सपोज। एंड इन अदर केस, इन द केस ऑफ डाइस, लेट सपोज वॉट इज द प्रॉबलिटी ऑफ गेटिंग अ सिक्स। सो दीज टू प्रॉबलिटीज यू विल मल्टीप्लाई एंड इन केस ऑफ क्वेश्चन हाउ यू विल राइट, you will write like probability of A and B. This and is representing that this one is independent event. तो जब भी and आ रहा तो आप समझ जाएं कि ये independent event का question है. Now let's come to an example. Let's solve this one. A coin is tossed and a single six-sided die is rolled. So you can see we are performing two events, two experiments. तो यहाँ हम दो experiment perform कर रहे हैं. The first one, the coin is tossed. This one is first event and a single six-sided dice is rolled. एक six-sided die को rolled कर रहे हैं। So here we have two events. This one is event one, this one is event two. और आप कह लें कि experiment one और experiment two. Find the probability of leading on the head side of the coin and rolling three on the dice. Now he is asking for the two result. What two result he is asking? कि coin पे तो head आ जाए। For first example, for the first experiment, he says head. And in second case, what he is saying? Rolling a three on dice. के dice के ऊपर आपके पास three आ जाए. तो दो condition हो गई. What is the first probability? First probability he is asking that probability of getting head. And second, he is asking probability of getting three. So this one is the condition, probability of head and probability of three. What we will do with these two probabilities? जैसा हमें पता है कि ये दोनों result एक दूसरे को effect नहीं करेंगे. When they will not effect with each other, so it means this one are independent events. So ये independent events हैं. And in case of independent event, what you will do? You will multiply the probabilities of these two. Whatever the probabilities will come, you will multiply these two. Let's see क्या probability आती हैं. Probability of head क्या होती है? Whenever we will toss a coin, what will be the probability of head? So we know that the probability of head is 1 over 2. And what is the probability of getting 3? हम एक dice को फेंके हैं, so what is the probability, what is the chance के 3 आए? So the 3 is present once only in 6-sided dice, so it is 1 over 6. So हमने दोनों की probability लिख दी, हमने लिख दी head आने की probability, हमने लिख दी 3 आने की probability. Now what we will do, we will multiply these two. Again I repeat, why we are multiplying? Because this one is independent condition.
दीज टू इवेंट्स आर इंडिपेंडेंट, ये दोनों एक दूसरे पे इफेक्ट नहीं कर रहे हैं. सो द प्रॉबिलिटी ऑफ दिस कंडीशन विल बी वॉट, वेन एवर यू विल मल्टीप्लाई दीज टू यू विल फाइंड द फाइनल आंसर. 1 1 टाइम्स 1 6 2 टाइम्स 12. सो द आंसर विल बी 1 ओवर 12. सो हमने देखा वेन एवर द इवेंट्स आर इंडिपेंडेंट विच विल नॉट इफेक्ट विथ ईच अदर, सो वॉट वी विल डू, वी विल फाइंड द इंडिपेंडेंट ऑफ फर्स्ट इवेंट, वी विल फाइंड द इंडिपेंडेंट ऑफ सेकेंड इवेंट एंड मल्टीप्लाई बोथ ऑफ देम. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द सेकेंड कंडीशन. द सेकेंड कंडीशन इज म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट, इन शॉर्ट वी कॉल इट एक्सक्लूसिव इवेंट एज वेल. इन एक्सक्लूसिव इवेंट वॉट विल हैपन, इन एक्सक्लूसिव इवेंट दीज टू थिंग्स कैन नॉट हैपन्स विद ईच अदर एट द सेम टाइम. ये दोनों इवेंट एक ही वक्त में हो नहीं सकते, पॉसिबिलिटी नहीं होती. जैसे इफ़ यू टॉक अबाउट द क्वाइन, इसमें एक साइड पे हेड होता है एक साइड पे टेल होता है. इफ़ वी टॉस अ क्वाइन इज इट पॉसिबल कि हेड भी आ जाए और टेल भी आ जाए? इम्पॉसिबल. सो अगर हमसे पूछा जाए कि व्हाट इज़ द प्रोबेबिलिटी ऑफ हेड एंड अ टेल, सो ये दोनों आंसर जो हमसे पूछे जा रहे हैं ये दोनों क्या हो गए? ये दोनों हो गए म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट. ये दोनों इवेंट्स हो गए म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट. तो ऐसे इवेंट्स जो एक साथ ना हो सकें, एक साथ पॉसिबल ना हो सकें, एक साथ अकर ना हो सकें, दीज इवेंट्स आर कॉल्ड म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट. इसी तरह हम एग्जाम्पल ले लेते हैं दैट वेन एवर यू हैव अ डाइस एंड ही आस्क दैट वॉट इज द प्रॉबिलिटी ऑफ गेटिंग 3 and 6 एट टॉप. He is asking about the probability of 3 and probability of 6. दो इवेंट इसने बोल दिए. But is it possible that these two events can occur at the same time? कि हम एक टॉस फेंकें, एक डाइस फेंकें और उसके टॉप पे 3 भी आ जाए और उसके टॉप पे 6 भी आ जाए? Is it impossible? Isn't? Obviously it is. So in this case we cannot multiply these two things and this type of events are called म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट. सो ऐसे इवेंट आपके पास क्या कहलाते हैं? म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स कहलाते हैं. और इस केस में आप क्या करते हैं? इन दिस केस यू विल ऐड द प्रॉबिलिटी ऑफ दीज टू. हम इन दोनों की प्रॉबिलिटीज को ऐड करते हैं. यहाँ इसका ये फार्मूला लिखा हुआ है, यू कैन सी दिस फार्मूला. द प्रॉबिलिटी ऑफ ए एंड बी इज इक्वल टू प्रॉबिलिटी ऑफ ए प्लस प्रॉबिलिटी ऑफ बी. And what is the keyword? You are saying it is or, because obviously we know that both cannot happen at the same time. So this one is or. So in the case of mutually exclusive event, you will find the word or. That what is the probability of getting 3 or 6 like this, right? He will not say 3 and 6. Clear for single dice. Now let's see with one of this example, book example. That James and Sarah are both taking a music examination independently. The probability that James pass the exam is 3/4. 3/4 James ki pass hone ki probability hai. The probability that Sarah passes is 5/6. Sarah ke pass hone ki probability hai 5/6. Now he is asking that both passes the exam. Is baat ki kya probability hai ki dono pass ho jaye? To ab dono ke pass hone mein क्या कोई पॉसिबिलिटी ऐसी है कि दोनों के पास होने में कोई प्रॉब्लम हो, दोनों पास नहीं हो सकते हो? ऐसी कोई कंडीशन नहीं है हमारे पास. इट मींस दीज टू इवेंट्स आर इंडिपेंडेंट. कि सारा पास हो जाए और जॉन पास हो जाए, दिस वन जेम्स पास हो जाए, ये दोनों क्या है हमारे पास? इंडिपेंडेंट इवेंट है. यानी सारा के पास होने की प्रॉबिलिटी है 5/6 दैट सारा पास द एग्जाम. आई एम राइटिंग इन द शॉर्ट, सारा पास द एग्जाम एंड John passed the exam. I love to write this in a single bracket. Sarah passed and John passed. So what the word I use? And you know that for the and what we will do? We will multiply this. So I put the multiply sign. And John passed. John ki probability di hai 3/4. John ki probability maine likh di hai 3/4. Now we will multiply 5 times 3. We can check if it is possible to simplify anything. We will simplify this just like you can simplify 3 1 times 3 3 2 times 6. You can simplify here also or you can simplify afterwards as well. So 5 3 times 15 ho jayega aur 6 4 times aapke paas 24 ho jayega. Then after you can simplify
Or if you cancel like this, what I am doing now, so 5 1 times 5 and 4 2 times 8 ho jayega. So both methods are correct. Like this you can find what will be the answer. Neither pass, yani dono mein se koi bhi pass nahi ho sake. Humne piche ek case padha tha, opposite condition, ke jo cheez nahi ho rahi uski probability. So if Sara passes, the probability is 5 over 6. What is the probability that Sara don't pass? कैसे निकालेंगे? 1 माइनस 5 ओवर 6 करके, यानी आ जाएगा 1 ओवर 6. तो 1 ओवर 6 क्या आ गए हमारे पास? 1 ओवर 6 हमारे पास प्रॉबिलिटी आ गई दैट सारा विल नॉट पास द एग्जाम. इसी तरह हम जेम्स के भी निकाल लेंगे. और इस कंडीशन में हम नाइदर पास की कंडीशन में क्या लिखेंगे? जैसे हमने लिखा था सारा पास जॉन पास, तो वहां हम लिखेंगे सारा नॉट पास जॉन नॉट पास. इन दोनों की जो नई प्रॉबिलिटीज आएंगी निकाल लेते हैं. जेम्स जेम्स साहब हैं ये, मैं जॉन इनको बोल रहा हूँ. जेम्स डोंट पास, दिस वन इज 1 माइनस 3 ओवर 4, सो इट विल बी 1 ओवर 4. ये प्रॉबिलिटी आ गई दैट जेम्स डोंट पास द एग्जाम. सो व्हाट वी विल डू, एंड दीज टू ऑल्सो इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर, यानी अगर सारा पास हो जाए या सारा फेल हो जाए तो इसका कोई इम्पैक्ट नहीं आएगा कि जेम्स पास हो जाए या फेल हो जाए. तो दोनों इंडिपेंडेंट इवेंट हैं यहाँ भी. सो व्हाट वी विल डू अगेन, वी विल डिस्क्रिप्शन में लिख देता हूँ मैं यहाँ दैट सारा फेल एंड जेम्स फेल, दोनों में से कोई भी पास नहीं हो सका, नेदर पास दोनों ही पास नहीं हो सके. तो सारा फेल की प्रॉबिलिटी हमने निकाली थी, सारा की और जेम्स की, ये निकल के आ गई आपके पास कितनी, 1 ओवर 6 मल्टीप्लाई 1 ओवर 4. दोनों की फेलियर्स प्रॉबिलिटीज लिख दी, इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, 1 1 टाइम्स 1 एंड 6 4 टाइम्स 24. दोनों पास ना होने की प्रॉबिलिटी आ गई आपके पास 1 ओवर 24. इसी तरह एक और इसके अंदर केस आता है कि आइदर जेम्स पास और सारा पास, नॉट बोथ. ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि दोनों पास नहीं हुए. अब यहाँ आपको थोड़ा सा काम करना पड़ेगा. काम क्या करना पड़ेगा? आपको प्रॉबिलिटीज लिखनी पड़ेंगी इस तरह से कि सारा पास एंड जेम्स नॉट पास. ये मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया, सारा पास एंड जेम्स नॉट पास. एक तो सिचुएशन ये हो सकती है, और दूसरी सिचुएशन क्या हो सकती है कि सारा नॉट पास एंड जेम्स पास, दोनों में से कोई एक, तो ये सिचुएशन हो सकती है. अब इस सिचुएशन में हम क्या करेंगे, क्योंकि ये दोनों सिचुएशन एक वक्त में तो नहीं हो सकती. एक वक्त में तो ऐसा नहीं हो सकता कि सारा पास हो जाए जॉन ना पास हो, या जेम्स पास हो जाए सारा नॉट पास हो. दोनों में से कोई एक कंडीशन होगी. ओनली वन ऑफ द कंडीशन विल ट्रू फ्रॉम बोथ ऑफ देम. सो हेयर वी विल राइट और, कि दिस कंडीशन हो और दिस कंडीशन हो, तो बीच में आ जाएगा आपके पास और. नाउ व्हाट यू विल डू, यू विल राइट दैट व्हाट इज द प्रॉबिलिटी दैट सारा पासिस द एग्जाम. सारा के पास होने की एग्जाम की प्रॉबिलिटी क्या थी? दैट वाज 5 ओवर 6. 5 ओवर 6 सारा पास हो गई. एंड की वजह से हम क्या डालते हैं? एंड की वजह से हम डालते हैं मल्टीप्लाई. और जॉन पास, के जॉन पास हो जाए, जॉन के पास होने के लिए हम क्या करेंगे जनाब? जॉन पास नहीं हुआ, नॉट पास. तो जॉन नॉट पास की प्रॉबिलिटी हमने निकाली थी 1 ओवर 4, और जॉन साहब पास नहीं हुए. तो ये कंडीशन कौन सी आ गई हमारे पास कि सारा पास हो गई और ये जॉन साहब पास नहीं हो सके. और का मतलब क्या होता है? और का मतलब हमने पीछे पढ़ा कि प्लस का साइन होता है जब भी और लगता है. अब सारा नॉट पास, सारा पास नहीं हुई, सारा के फेल होने की प्रॉबिलिटी क्या थी? सारा के फेल होने की प्रॉबिलिटी थी 1 ओवर 6. तो सारा के फेल होने की प्रॉबिलिटी लिख देते हैं हम 1 ओवर 6 मल्टीप्लाई. और जॉन्स साहब पास हो गए. व्हाट इज़ द प्रॉबिलिटी दैट जॉन्स पास? भाई ये जेम्स है, जॉन्स का नाम हो गया इनका. सो दिस वन इज, व्हाट वाज दैट प्रॉबिलिटी दैट ही पासेस द एग्जाम? 3 ओवर 4. इट वाज 3 ओवर 4.
right? So here you will find the probability of this first condition, and then you will find the probability of this condition, and then add both of them. So you will find the probability that any one of them pass, dono mein se kisi ek ki probability. So inshallah, in the next lesson we will discuss further more examples and past paper questions. Try these concepts, practice these concepts, and try to understand with the help of these examples, book examples. And in case of any question and query, don't forget to write in the comments. I am waiting for your comments. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullah.